वाह, मेरी मेहनत रंग लाई। इस बार प्याज की फसल बहुत अच्छी होगी। अच्छा, इतनी खुशी? अभी इस खुशी को गम में बदलता हूँ। इस खेत में पानी का बांध तोड़ दूंगा, सारी फसल बह जाएगी। कालू कौवे ने चालाकी से नहर का रास्ता रानो के खेत की तरफ मोड़ दिया। अब पानी तेजी से रानो के नन्हे पौधों को डुबाने के लिए आगे बढ़ रहा था। अब आएगा मजा, उड़ेगी रानो की प्याज और उसकी मुस्कान। तभी प्यासा दज्जू हाथी वहाँ आ गया और उसने खेत की तरफ बढ़ता सारा पानी खुद पी लिया। गज्जू की प्यास भी बुझ गई और रानो के नन्हे पौधे डूबने से बाल बाल बच गए। अरे, इस विशाल हाथी ने तो मेरा खेत बचा लिया, लेकिन ये इतना उदास क्यों है? पानी पीने के बाद भी गज्जू की कमजोरी दूर नहीं हुई और वो निढाल होकर जमीन पर बैठ गया। उसकी सूखी आंखें और थकावट बता रही थी कि वो बहुत ज्यादा बीमार और प्यासा है। हाथी दादा, आप ठीक तो हैं? आपने मेरा खेत डूबने से बचा लिया। नन्ही चिड़िया, मैं बहुत प्यासा हूँ। सारे तालाब सूख गए हैं। मुझ में अब चलने की हिम्मत नहीं। हाथी दादा, ओ हाथी दादा, आंखें खोलिए। आप ऐसे हार नहीं मान सकते। आपने अभी अभी अपनी जान जोखिम में डालकर मेरा पूरा खेत डूबने से बचाया है। नन्ही चिड़िया, शुक्र है कि तुम्हारे पौधे बच गए, पर लगता है अब मेरा सफर यहीं खत्म होने वाला है। मुझ में अब एक कदम भी चलने की हिम्मत नहीं बची। कालू कौवा गज्जू हाथी की हालत देखकर हमदर्दी दिखाने के बजाय जोर जोर से हंसने लगा। अरे रानो, इस भारी भरकम की मदद छोड़, अपनी प्यास बचा, ये तो मर जाएगा। चुप रहो कालू। दज्जू दादा ने अनजाने में ही सही मेरी मदद की है। अब मैं उन्हें प्यासा नहीं रहने दूंगी। ये चील तो मेरी जान ले लेती, पर मुझे डरना नहीं है। मुझे गज्जू दादा के पास पानी पहुंचाना ही होगा। रानो फिर से उड़ती है और एक ऊंची चोटी पर सुस्ताने के लिए बैठती है। तभी वहाँ पत्थर के बीच से एक विशाल काला नाग फन फैलाकर निकलता है और रानो पर हमला करने की कोशिश करता है। बाप रे, इतना बड़ा काला नाग! आज तो हर तरफ मुसीबत है, पर गज्जू दादा की जिंदगी मेरे हाथों में है। मैं हार नहीं मानूंगी। दुश्मनों और कुदरत के कहर से लड़ती हुई नन्ही रानो मौत के मुंह से बाहर निकल आती है। बस थोड़ा और, सिर्फ थोड़ी दूर। वो देखो, बादलों के उस पार कुछ नीला नीला चमक रहा है। शायद मेरी मेहनत रंग ले आई। मिल गया पानी। पहाड़ों के दूसरी तरफ एक जादुई और हरी भरी घाटी छिपी थी, जहाँ दूध जैसा सफेद और नीला झरना बह रहा था। मिल गया, गज्जू दादा के लिए पानी मिल गया। रानो वापस उड़कर गज्जू हाथी के पास आती है। दादा, हिम्मत मत हारिए, बस थोड़ी दूर और, पहाड़ के पीछे ठंडा पानी है। मैं रास्ता दिखाती हूँ। रानो, तुम वापस आ गईं? मुझे लगा तुम मुझे छोड़कर कहीं सुरक्षित जगह चली गईं। रानो की बातों ने गज्जू के मुरझाए हुए शरीर में नई जान फूंक दी और वो धीरे धीरे अपने पैरों पर खड़ा होने लगा। छोटी सी जान और इतना बड़ा हौसला, शुक्रिया रानो। गज्जू झरने के पास पहुंचता है और जी भर कर पानी पीता है। उसके शरीर में नई जान आ जाती है। आज तुमने मुझे जीवन दान दिया है रानो। जंगल के सभी जानवर प्यास और गर्मी से बेहाल होकर एक जगह जमा थे। हर साल होने वाले मेले की जगह आज सबके चेहरों पर सिर्फ मायूसी थी। दोस्तों, लगता है इस बार जंगल में कोई मेला नहीं लगेगा। हमारा तो प्यास के मारे बुरा हाल है। हाँ हरिया भाई, मेला तो दूर की बात है, अब तो जिंदा रहना भी मुश्किल लग रहा है। सूखा इतना बढ़ गया है कि अब कहीं भी हरियाली नहीं बची। मुझे तो रानो और गज्जू दादा की चिंता हो रही है। पता नहीं वो दोनों कहाँ हैं और किस हाल में होंगे। क्या वो हमारे लिए पानी ला पाएंगे? उम्मीद तो बहुत कम है बंटी। इतने बड़े जंगल में पानी ढूंढना आसान नहीं है। बस कोई चमत्कार ही हमें बचा सकता है। गज्जू हाथी अपने विशाल सूंड में झरने का शीतल जल भरकर वापस सूखे जंगल की ओर चल पड़ा। वह अपनी प्यास भूलकर जंगल के बाकी प्यासे जानवरों के लिए राहत का संदेश लेकर आ रहा था। चिंता मत करो दोस्तों, इस बार का मेला सबसे शानदार होगा। गज्जू ने अपनी सूंड से
हवा में ठंडे पानी की जोरदार बौछार की, जो देखते ही देखते एक खूबसूरत फवारे में बदल गई। वाह, देखो पानी का फवारा, मेला शुरू हो गया। कालू कौवा दूर पेड़ पर बैठा गज्जू और रानो की जीत को हैरानी से देख रहा था। तभी रानो अपनी मेहनत से उगाई हुई एक प्याज लेकर उसके पास पहुंचती है। कालू भाई, नफरत छोड़ो और दोस्ती का पानी पियो। मुझे माफ कर दो रानो, तुम्हारी अच्छाई ने मेरा सिर झुका दिया। तो बच्चों, याद रखना, दोस्ती कभी कद देखकर नहीं, दिल देखकर की जाती है।